ओ यू सेलिब्रेटिंग गेमिंग ब्लॉक पर हम पार्टिकल्स करने जा रहे हैं। लैम्बोर्गिनी कार ड्राइवर का आदम चलाने वाला मर्सिडीज है आई तो इलेक्ट्रिक स्टार्ट किया तो मर्सिडीज तो चलते हैं देखते हैं टॉप स्पीड तो इलेक्ट्रिक स्टार्ट हो गया भाई स्पीड तो खतरनाक है और क्या बताऊँ यार। देखो यार क्या पकड़ रही है स्पीड। ये अब ड्रिफ्ट टाइम। ये ड्रिफ्ट देखो ड्रिफ्ट गाइस। इसका कलर चेंज कर दिया है। इसके स्मोक कलर चेंज कर दिया गाइस। स्मोक कलर तो गाइस एयरपोर्ट एंटर तो कर सकते इलेक्ट्रिक स्टार्ट ग्रेड एयरपोर्ट अब जंप करेंगे। सबसे पहले वही जंप कर दिया मैंने। सबसे पहले कहा मैंने जंप सीधा। नो ट्रिप टाइम अभी नहीं भाई। ओल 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 भाई ओल ओल देखो भाई। भाई मॉडिफिकेशन कर लिया भाई। मकड़ी की तबीयत थी भाग गई। और जंप ओ भाई रुकनी नहीं चाहिए गाड़ी बिल्कुल साफ रखनी चाहिए गाड़ी। मर्सिडीज तो लुक ही बहुत खतरनाक है आगे से। देखो देखो भाई चल लुक खतरनाक है। कार स्कॉर्पियो मर्सिडीज भाई ये होती है मर्सिडीज। यहाँ पे चलते हैं पुल में। अजरो भाई ये क्या भाई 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 मैंने आपको वीडियो में दिखाया नहीं बहुत ही लंबी जंप मारी थी। लॉर्ड जंप मारी थी भाई। क्या लॉर्ड जंप मारी थी यार। अच्छी लॉर्ड जंप मारी ओ भाई क्या जंप है यार। यूट्यूब चैनल
ओ भाई एक्सीडेंट हो गया भाई। तो भाई साहब हम थर्ड फ्लोर पे तो आ चुके हैं, तो सुनते हैं इलेक्ट्रिसिटी फोर्थ फ्लोर। धीरे धीरे चलना पड़ेगा भाई, चलना भी रास्ता भाई, स्कूटर छोड़ता है भाई। ओ भाई गिर ना जाए गाड़ी यार, इतने बड़े तो एलॉय व्हील्स लगाए हैं भाई, बहुत महंगे एलॉय व्हील्स आए हैं भाई। भाई एलॉय व्हील्स भाई, यहाँ से चलो चलो। तो गाइस हम यहाँ पे आ चुके हैं, तो आपको पीछे दिख रहा होगा, ये पीछे तो हम पीछे थे, आपको फिर से दिखा दूँ। देखो गाइस अब पीछे थे हम, तो यहाँ पे आ चुके हैं, यहाँ पे जंप करके, तो यहाँ से भी अब जंप करके जाना ही पड़ेगा। तो ऐसे ही जाना भाई, जंप ही करना पड़ेगा भाई। तो लेफ्ट स्टार्ट भाई, जंप करके आ चुके भाई। भाई इन्वर्टर के साथ अपने भी गिर गए भाई, इन्वर्टर गिर चुका भाई, इन्वर्टर ये भाई इन्वर्टर अपन ले चले। चलो गाइस साथ में ले चले इन्वर्टर को, मतलब मज़ा बहुत आई गाइस। तो नेक्स्ट वीडियो में भी आपको तो यहीं पे ले चलेगा, लेकिन दूसरे लोकेशन पे, इस वाली लोकेशन पे थोड़ी, इस बार तो अपन ले चुके यार भाई, इस बार आपको इतनी तगड़ी लोकेशन में ले जाएंगे भाई, मतलब यही है। थोड़ा ड्रिफ्ट मारते हैं, ड्रिफ्ट मारा यार, ड्रिफ्ट मार लेते, चलो भाई ड्रिफ्ट
वो भाई ड्रिफ्ट मार लो भाई, हमने ड्रिफ्ट शुरू कर दिया है। तो गाइस अब इस ब्लॉग को एंड करते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो चलते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। तो आपको लुक भी बता देना भाई वीडियो में। तो लेक्चर स्टार्ट आप, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब जो कर बाय बाय।